अब मैं आपको श्री दुर्गा सप्तशती का प्रथम अध्याय का सरल रूपांतर सुनाती हूँ। मेधा ऋषि का राजा सुरत और समाधि को भगवती की महिमा बताते हुए मधु कैटभ वध का प्रसंग सुनाना। प्रथम चरित्र के ब्रह्मा ऋषि हैं, महाकाली देवता हैं, गायत्री छंद हैं, नंदा शक्ति है, रक्त दंत का बीज है, अग्नि तत्व है और ऋग्वेद स्वरूप हैं। श्री महाकाली की प्रसन्नता के लिए प्रथम चरित्र में इसका विनियोग किया है। सबसे पहले ध्यान। श्री गणेश का ध्यान कर शुरू करूं अध्याय। हे जग माता सरस्वती करियो मेरी सहाय। अब गुण मेरे माफ कर दे अधिक दुलार। शीश पे मेरे हाथ धर करना थोड़ा प्यार। प्रथमा इस अध्याय की भाषा लिखूं बनाए। हे माता महाकाली के करियो मेरी सहाय। त्रुटि अगर रह जाए तो लेना आप संवार। चरणों में वंदन करूं तुमको बारंबार। भगवान विष्णु सो रहे मधु कैटभ जब होए। उनको मारन के लिए करी स्तुति जोए। कमल जन्म ब्रह्मा भय कर स्तुति बुलाए। महाकाली मैया मेरी आकर करो सहाय। उनका सेवन कर रही चरणन शीश नवाए। दया करो माँ भक्त पर सब अपराध भुलाए। वो माता दस हाथों में अस्त्र शस्त्र को धार। बैरी से रक्षा करे भक्त को करे दुलार। खड़ग चक्र और बाण हैं धनुष परिग और शूल। गदा भुसुंडी सज रहे शंख तेरे अनुकूल। तीन नेत्र उनके भये दिव्य आभूषण माए। समस्त अंग आभूषणा शोभा बरनी न जाए। माँ के अंग की कांति तो नीलमणि के समान। दस मुख और दस चरणों से करती सब कल्याण। प्रथमा इस अध्याय की भाषा लिखूं बनाए। हे महाकाली आय के करियो मेरी सहाय। अब गुण तुम देखो नहीं मेरी अम्बे माए। पूत कपूत भले भये माता को माता नाए। मार्कंडे जी बोले सूर्य पुत्र सावरणी कहाए। आठवें मनु कहे वो जाए। उनकी कथा मैं तुम्हें सुनाऊं कर विस्तार पूर्वक गाऊं। महाभाग हैं सूर्य कुमारा महामाया का पाए दुलारा। कैसे अनुग्रह उन पर कीना मन मंत्र का राज है दीना। वही प्रसंग मैं तुम्हें सुनाऊं भगवती का मैं ध्यान लगाऊं। पूर्व काल की बात है भाई सुरथ राज की कथा सुनाई। स्वारो चिस्मन मंत्र में सुरथ राज एक होए। चैत्र वंश उत्पन्न भये बहुत दयालु जोए। सब भूमंडल था अधिकारा राजा था वो प्रजा का प्यारा। पुत्र की भांति प्रजा को पाले धर्मात्मा राजा वो निराले। फिर भी बैरी हो गए भारी कोला विध्वंसी तकरारी। क्षत्रिय इसी नाम के आए युद्ध के उन पर बादल छाए। बड़ी प्रबल थी दंड की नीति शत्रु से नहीं करते प्रीति। हुआ युद्ध दोनों में भारी राजा सुरथ की सेना हारी। संख्या में कम थे वो बैरी फिर भी सुरथ की सेना घेरी। सुरथ की सेना थी अति भारी फिर भी कोला से वह हारी। हार के राजा नगर को आए अपने राज्य को देख ल जाए। सब पृथ्वी पर था अंधियारा जाता रहा राज्य वो सारा। समय की धारा ऐसी आई मंत्री भी बैरी हो जाई। दुष्ट भये बलवान वो भारी राजा के मंत्री अधिकारी। सबने मिल षड्यंत्र रचाया राज खजाना सब हत्याया। नष्ट हो गई सब प्रभुताई चढ़ घोड़े पे सुरत है जाई। शिकार खेलने को हम जाई यही बहाना सुरत बनाई। चले अकेले जंगल माई राजा दुखी भये अधिकाई। वहाँ जाए देखने लगे एक आश्रम को पाए।
एक विप्र बैठे वहाँ मेधा मुनि कहाए, कितने ही हिंसक जीव वहाँ पर हिंसा वृत्ति रहें छोड़कर, शांत भाव से रहते सब जन मेधा मुनि के बहुत शिष्यगण। बन की शोभा शिष्य बढ़ाई, सुरत राज मुनि के ढिंग जाई, मुनि ने उनका किया सत्कारा, राजा ने आश्रम को निहारा। इधर उधर वो विचरण लागे, काल चक्र भी बढ़ता आगे, कुछ दिन में ममता फिर जागी, घर की चिंता सुरत को लागी। सोचन लागे पूर्व की बातें, अच्छे दिन की थी वो रातें, पूर्व काल में पिता हमारे, प्रजा का पालन करते प्यारे। वही नगर अब हुआ अनाथा, मुझसे रहित नहीं कोई नाथा, पता नहीं क्या हुआ वहाँ पर, सुरत राज मन में चिंता कर। धर्मनिष्ठ हैं मेरे भाई, या अधर्म से राज चलाई, प्रजा की रक्षा करते होंगे, या फिर वो नहीं करते होंगे। मेरा हाथी बड़ा निराला, मद की वर्षा करने वाला, अति कष्ट से जमा किया राज खजाना हाय, शत्रु के ही खर्च से वो खाली हो जाए। सुरथ निरंतर सोचन लागे, कैसे भागे मेरा जागे, एक दना की बात है भाई, मुनि के आश्रम निकट वो आई। वहाँ बैठे एक वैश्य को देखा, मुख पर थी चिंता की रेखा, उनसे पूछा कौन हो भाई, किस कारण तुम यहाँ पर आई, क्यों तुम शोक ग्रस्त हो भाई, गुमसुम से देते हो दिखाई। राजा सुरथ प्रेम से बोले, सुनकर वैश्य भेद को खोले, कर प्रणाम बोले मृदुवानी, सुनो राजन तुम मेरी कहानी, मैं धनियों के कुल से आया, मेरा नाम समाधि भाया, एक वैश्य तुम मुझको मानो, धनियों में जन्मा ही जानो, मेरी पत्नी दुष्ट है भाई, पुत्र भी मेरे हैं दुखदाई, धन का लोभ हुआ दुखदाई, घर से बाहर मुझे भगाई, धन पत्नी और पुत्रों से वंचित हुआ अनाथ, बंधु जो विश्वास के सबने छोड़ा साथ, धन लेकर मुझे दूर भगाया, दुखी हुआ मैं वन में आया, रहकर यहाँ भी चैन ना पाऊँ, घर वालों को कैसे बुलाऊँ, मेरी स्त्री पुत्र हैं कैसे, छोड़ के आया हूँ मैं जैसे, घर में कुशल रहें या नाई, या उनको कोई कष्ट सताई, मेरे पुत्र भय अन्यायी, या वो सत्यनिष्ठ हैं भाई। राजा सुरथ कहे समझाई, जिनने तुमको घर से भगाई, जो लोभी धन के मतवारे, ऐसे स्त्री पुत्र तुम्हारे, उनके प्रति स्नेह न करना, ऐसा बंधन में नहीं पड़ना। वैसे कहे सब ठीक है भाई, पर मेरा मन संतोष न पाई, मेरा मन निष्ठुर नहीं होता, प्रिय जनों के दुख में रोता, चाहे उनने मुझे भगाई, फिर भी उनको तड़पूं भाई, मेरे बंधु हैं गुणहीना, फिर भी प्रेम करूं मैं दीना, मेरा मग्न है चित्त हमारा, प्रेम मग्न है चित्र हमारा, जान के भी नहीं होता पारा, जान के भी ये जान न पाता, लंबी लंबी सांसें लेता, मेरा हृदय दुखित है भाई, उन लोगों में प्रेम ही नाई, मन निष्ठुर ये हो नहीं पाता, दुखित हुआ मैं तुम्हें सुनाता। मारकंडे कहने लगे सुन लो ध्यान लगाए, दोनों वहाँ से चल दिए मुनि के आश्रम आए, साथ साथ वो दोनों आए, मेधा मुनि को शीश नवाए, हाथ जोड़े मुनि को बतलाते, एक बात हमें पूछन चाहते। राजा बोले हमें बताओ, एक बात हमको समझाओ, मेरा चित्त न बस में होता, नहीं आधी ने बहुत दुख देता, मेरा राज गया है मुनिवर, उसकी चिंता रहा हूँ मैं कर, मैं जानू वो नहीं है मेरा, पर ममता ने मुझको घेरा, दुख पाता हूँ मैं अज्ञानी, ये क्या माया मैं नहीं जानी, इधर वैश्य भी जान न पाया, अपमानित हो घर से आया, इसके पुत्रों ने भी छोड़ा,
व्रतो स्त्री ने मुख मोड़ा, घर वालों ने वैश्य को त्यागा, फिर भी उनको चाहे अभागा। हम दोनों ही अति दुख पाए, मोह माया को समझ न पाए, दोष प्रत्यक्ष ये देखा जाए, ममता जनित आकर्षण पाए। समझदार हम दोनों भाई, फिर भी मोह क्यों हमें सताई, यह क्या है बतलाओ गूढ़ा, विवेक सुन हुए हम मूढ़ा। शांत चित्त ऋषि कह रहे, सुन लो तुम महाभाग, विषय मार्ग का ज्ञान सब जीवों को है राग। सबके विषय अलग हैं भाई, कुछ तो दिन में देख न पाई, कुछ एक रात में देख न पाई, कुछ दिन रात ही देखे भाई। यह ठीक एक बात बताई, समझदार तो मनुष्य है भाई, किंतु ऐसा नहीं समझना, ऐसी बातों में ना उलझना। पशु पक्षी और मृग सब जोई, समझदार तो ये भी होई, मानव को जो समझ है भाई, वैसी ही इन जीवों में पाई। जैसा ज्ञान सभी जन पाए, मृग पक्षी में भी वो समाए, अन्य बात तो सब पा जाई, समझदार ये जीव हैं भाई। समझ होए इनमें बड़ी, देखो तो सब कोई, अन्य चौंच में डालते खुद चाय भूखे होए। मोह बस बच्चों को ये पाले, कितने चाव से अन्य को डाले। हे नर श्रेष्ठ देख लो रचना, लोभ से ही सब करते भजना। करते पुत्रों की अभिलाषा, मोह बस उनसे रखते आशा, इसीलिए करते उपकारा, सुन लो ये उपदेश हमारा। सब में समझ की कमी नहीं है, पर संसार की गति यही है, जन्म मरण की परंपरा बना के रखती माए। महामाया का प्रभाव है, मोह के गर्त गिराए, महामाया के प्रभाव से ममता भंवर समाए, अचरज ना मानो इसे ऐसी ही वो माए। जगदीश्वर विष्णु भगवाना, सबको पाले कृपा निधाना, विष्णु की यो निंद्रा रूपा, बोही गिराए मोह के कूपा, उन्हीं से सब जग मोहित होता, भगवती महामाया में खोता। ज्ञानी के भी चित्त को बल से खींचे माए, मोह के जाल में डाल दे महामाया कहलाए। इस संपूर्ण चराचर जग की सृष्टि करती वो ही, सबकी प्रसन्न मन होने पर माई, जग बंधन से मुक्त कराई। विद्या परा उन्हीं को मानो, मोक्ष की दात्री तुम सब जानो, जग बंधन से छुड़ाने वाली, सनातनी वो माता निराली। सब ईश्वर ईश्वर की है वही आदिश्वरी जग माए, ओत प्रोत हर कण रहे सब जन शक्ति पाए। राजा पूछे हे भगवाना, कौन ये देवी हमें बताना, जिनको तुम कहते महामाया, जिनका कोई पार न पाया। उनका आविर्भाव बताओ, चरित्र उनके हमें सुनाओ, ब्रह्मा हो श्रेष्ठ महर से ज्ञानी, कथा कहो तुम हमें बखानी। प्रादुर्भाव हुआ हो जैसे, श्रीमुख से बतलाओ वैसे। ऋषि बोले वो नित्य स्वरूपा, संपूर्ण जग की है उस रूपा, समस्त जग को व्याप्त कर रखती है वो माय, अनेक रूप धरे वही उसका पार न पाए। नित्य अजन्मा है वो माता, सुन लो गाथा तुम्हें सुनाता, पर देवों के कार्य करण को धरे वो माता रूप अनेकों। कार्य सिद्ध देवों के करती, उत्पन्न हुई लोक कहलाती, कष्ट पड़े देवों पर भारी, तब तब प्रकटी वो महतारी। कल्प का अंत समय जब आया, एक अर्णव में जगत समाया, सबके प्रभु विष्णु भगवाना, शेष नाग पर करे बिछोना। युग निंद्रा का आश्रय लीना, जल ही जल सब जग में कीना, उसी समय की बात है भगवान रहते सोए, कान मैल से हो गए असुर भयंकर दोए। असुर भयंकर उनको मानो, मधु के टब के नाम से जानो, जल ही जल चहूं और था भारी, दानव घूमे जैसे शिकारी। कमल पे बैठे ब्रह्म को देखा, चंचल मस्तक खिंच गई रेखा, हरि की नाभि ब्रह्मा विराजे, कमल पुष्प पर मूरत साजे। ब्रह्मा जी की ओर वो भागे, मारन खावन उनको लागे,
दैत्यों को देख ब्रह्म घबराए, विष्णु भगवान सोते पाए। तब ब्रह्मा जी ने ध्यान लगाया, योग निंद्रा का आश्रय पाया। श्री ब्रह्मा जी बोले, हाथ जोड़ कर स्तुति गाई, दया करो जगदम्बा माई, विश्व की आदीश्वरी महाकाली, जगत को धारण करने वाली, पालन करती तुम संसारा, तुम ही करती हो संहारा, तेज स्वरूप विष्णु भगवाना, उनको अनुपम शक्ति माना, वो भी तेरी गोद में सो गए, तेरे आधीन वो भगवान हो गए। उन भगवती को ब्रह्मा ध्याए, निंद्रा माँ की स्तुति गाए, ब्रह्मा कहे तुम सुनो भवानी, तुम्हें सुहा और सुधा हो मानी, बसटकार है रूप तुम्हारा, कष्ट पड़े जब तुम्हें पुकारा, तुम ही तो स्वर का रूप हो माता, जीवन दायनी तुम सुखदाता, नितक्षर के प्रणम में माई, आकारोकार मकार कहाई, इन तीनों में स्थिति पाई, माताओं का रूप समाई, इनके भी अतिरिक्त हे माई, बिंदु में भी तुम हो समाई, किया न जा सकता उच्चारण, बिंदु हो तुम सबकी कारण, संध्या सावित्री तुम माता, परम जननी को ब्रह्मा ज्ञाता, विश्व के इस ब्रह्मांड को धारण करती माए, तुमसे ही इस जगत की सृष्टि होती माए, पालन करती तुम कल्याणी, दया करो तुम मुझ पे भवानी, कल्प के अंत में तुम ही भवानी, सबको अपना ग्रास बनानी, जगन्मयी तुम सुनो भवानी, तेरी लीला कहें बखानी, जगत को उत्पन्न करने वाली सृष्टि रूपा तुम हो भवानी, पालन काल में स्थिति रूपा, कल्प के अंत में संहार रूपा, रूप अनेकों धरने वाली महाविद्या तुम माता निराली, महामाया महामेधा कहाई, माँ स्मृति महामोह हो माई, महासुरी हो तुम महादेवी, माता तुम हो सबसे सेवी, तीनों गुणों को कर रही उत्पन्न तुम ही माए, सभी प्रकृति हो तुम ही कहते जगदम्बाए, तुम भयंकर काल रात्रि महारात्रि मोहरात्रि, तुम ही श्री माँ तुम ही ईश्वरी, ह्रीम तुम ही सबकी आदीश्वरी, बोध स्वरूपा बुद्धि लज्जा, पुष्टि तुष्टि सब जग मज्जा, बोध स्वरूपा बुद्धि लज्जा, पुष्टि तुष्टि सब जग सज्जा, शांति क्षमा तुम ही कहलाई, खड़ग धारणी शूल धराई, घोर रूप तुम माता भवानी, गदा चक्र और शंख धरानी, धनुष को धारण करने वाली, बाण मुसुंडी परिधि संभाली, ये भी तुम्हारे अस्त्र भवानी, सौम्य सौम्य तर तुम कल्याणी, इतना ही नहीं रूपी भवानी, सबसे सुंदर तुम कल्याणी, जो इस जग में है सुंदरता, सौम्य पदार्थ जो देखे माता, उन सबसे तुम सुंदर माई, अति सुंदरी तुम कहलाई, सबसे परे तुम माँ महाकाली, परमेश्वरी तुम माता निराली, सर्व स्वरूपे हे महादेवी, माता तुम हो सबसे सेवी, सत असत जो वस्तु पाई, सबकी शक्ति तुम हो माई, क्या स्थिति में गाऊँ माता, ज्ञान तो मैं तुमसे ही पाता, जो सब जग का पालन करते, वो विष्णु तुमरे बस सोते, ऐसे भगवान भी आधीना, निंद्रा के बस हो रहे लीना, तुम्हारी स्तुति कैसे गाऊं, नहीं समर्थ में खुद को पाऊं, हरि हरि ब्रह्मा तुमने बनाए, शरीर धारण तुमने कराए, तुम्हारी भक्ति में रम जाऊं, इतनी शक्ति किस में पाऊं, तुम उदार हो माता भवानी, ये प्रभाव प्रशंसित जानी, करती हो तुम जग कल्याणा, मधु के टब से हमें बचाना, दोनों सुर बहुत बलवाना, मुँह में डाल के हमें बचाना, जगदीश्वर भगवान को जगाओ, मधु के टब से हमें बचाओ, विष्णु भगवान प्रभु हमारे, वो हो गए आधीन तुम्हारे, इन असुरों को मार गिराओ, या फिर विष्णु भगवान को जगाओ, बुद्धि शक्ति दीजिए हे जगदम्बा माए, दोनों असुर महान हैं, इनसे हमें बचाए। ऋषि बोले, तुम सुन लो भाई, ब्रह्मा ने माँ की स्तुति गाई, तमोगुणा की स्तुति गाई, योग निंद्रा थी वो जगमाई,
नेत्र नासिका मुख से माई, बाहु हृदय बक्ष से आई। श्री विष्णु को मुक्त कराया, निंद्रा से है उन्हें जगाया। अव्यक्त जन्मा वो जग माई, निकल के ब्रह्मा के सामने आई। नींद से मुक्त हुए जग स्वामी, जाग उठे वो घट घट गामी। योग निंद्रा से बाहर आए, ब्रह्मा ने तब दर्शन पाए। एक कारण तो था वहीं, शेष की सैया होए। जाग उठे वो जनार्दना, माँ की कृपा तब होए। फिर दोनों असुरों को देखा, मस्तक पर खिंच गई है रेखा। क्रोध से ब्रह्मा को खाने आए, कर उद्योग लड़न को ध्याए। मद के टब थे अति बलवाना, पराक्रमी तब उनको माना। तब श्री हरि उठ करके ध्याए, बाहुबल से युद्ध रचाए। 5000 वर्ष तक भाई, केवल बाहु युद्ध कराई। विष्णु जी बोले सुनो भवानी, मोहित इनको करो कल्याणी। असुर भयंकर हैं ये माता, मेरे बस में एक ना आता। तब माँ ने मोहित कर डाला, माँ माया से पड़ गया पाला। दोनों बल से उन्मत पाए, तब हरि युद्ध करन को आए। जल में दिखे रूप की रानी, मोहित हो गए असुर नदानी। कन्या रूप जब माँ ने बनाया, मधु के टब को है भरमाया। कन्या रूप को देख कर दोनों मोहित होए। हरि से आकर कह रहे असुर भयंकर दोए। मधु के टब हरि से यूं बोले, हम प्रसन्न हैं आपसे भोले। हमने देखा बल ये तुम्हारा, बर देना कर्तव्य हमारा। भगवान बोले सुनो रण धीरा, मेरे हाथ से मर जाओ वीरा। इतना बर तुम मुझको देना, और किसी से क्या है लेना। ऋषि बोले तुम सुन लो भाई, धोखे में जब असुर हैं आई। सोचे असुर ये गड़बड़ झाला, क्या छलिया से पड़ गया पाला। कोई नई तरकीब लगाओ, नहीं तो फिर तुम जान से जाओ। जल ही जल देखा पृथ्वी पर, कमल नयन से बोले वो असुर। सूखे में ही हमको मारो, निर्जल धरती में संहारो। ऋषि कहे तुम सुन लो भाई, तब श्री हरि ने जंगा बढ़ाई। कहे तथास्तु असुरों से, जंगा लीनी बढ़ाए। शंख चक्र और गदा से, तब मारन को ध्याए। दोनों असुर बुलाए के हरि ने पास बिठाए। मस्तक जांग पे रख लिए, मन ही मन मुस्काए। हरि ने मस्तक जांग पे धारे, चक्र से दोनों असुर हैं मारे। मोहित करती है महामाया, मोहित करके ब्रह्म बचाया। ऐसी देवी है महामाया, ब्रह्म ने जिनका दर्शन पाया। आगे की अब कथा सुनाऊं, भक्ति भाव में तुम मैं पाऊं। भक्ति भाव से कह दिया ये पहला अध्याय। त्रुटि अगर रह जाए तो करियो माता सहाय। विमला देवी दासी तुम्हारी, चरणों में रखना माता हमारी।